अस्सलामुअलैकुम। टैग नंबर 14 एस एंड एम प्लाई सेंटर एंड कैटल फार्म पे ये जानवर फार सेल मौजूद है। जिस भाई ने भी कुर्बानी के लिए लेना है आप वीडियो कॉल पे इसका वज़न कांटे पे भी चेक कर सकते हैं। थोड़े से सींग हैं, नाफ झालर ओके है, बनने वाली चीज़ है। 2 दांत में ये जानवर है, 4 मन मीट वेट में है। आप इस जानवर की गुलाइयाँ चेक करें, आपको वज़न का अंदाज़ा हो जाएगा। बनने वाली चीज़ है, मुनासिब रेट में आप कुर्बानी कर सकते हैं। जिस भाई को भी ये जानवर चाहिए, जो नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, पूरे इत्मीनान और भरोसे के साथ इस नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। जो जानवर आप सेलेक्ट करेंगे उसका पूरी डिटेल जो भी होगी वो आपको मिल जाएगी।